Dames en heren, welkom bij Naturaj TV. Mijn naam is Ahilia. Vandaag ben ik uw hostess. Naast mij zitten als gast Hans Jagbundhan en Raja Mushtaq. We gaan vandaag praten over hun muziekcarrière als zanger en artiest. Hans, je bent oprichter geweest van Indian Diamonds. Nu zeer bekend als Diamond 2000. Kun je ons meer daarover vertellen? Ja, Indian Diamonds is opgericht in 1974 en heeft bestaan tot 1989. Daarna ben ik 10 jaar helemaal uit de picture geweest. En na 10 jaar, in 2000, hebben we de Diamonds 2000 opgericht. Je vertelde net dat je ooit was gestart met Indian Diamonds en toen was je gestopt. En toen was je begonnen met Diamonds 2000 in 2000. Kun je ons vertellen hoe je dat hebt opgericht en wat daarna, hoe je carrière daarna is verlopen? Nou ja, ik ben toen gevraagd door Chris Malou. Chris Malou die heeft me gevraagd, zullen we niet weer een groep starten? Toen heb ik gezegd, ik moet even nadenken. En ja, ik heb nagedacht en zit nog steeds nu vanaf 2000 tot nu 24, 23 met Indian Diamonds 2000. Je bent een van de grondleggers geweest van Hindi pop in Nederland. Kun je ons daar meer over vertellen? Jazeker. Hindi pop is, zoals iedereen weet, wij kwamen allemaal uit Suriname. En alle nummers werden op een wijze gespeeld hoe ze dat in Suriname deden. En, maar voor de mensen in Nederland was het Bollywood scene zeer belangrijk. Maar wij moesten de invloeden, de Caribische invloeden en de Surinaamse invloeden in ons muziek verwerken. En dat is toen gebeurd. En ik denk dat wij een geweldige optreden hebben gedaan in Paradiso. En toen is alles in de media gekomen. En zo heeft de Hindi pop zijn ontwikkeling gehad. Niet alleen met de Indian Diamonds, maar ook met de andere bestaande bandjes. Je hebt meerdere artiesten uit India podia gegeven hier in Nederland. Wat was je drive hierin? Een drive is dat je muziek op een hoog niveau ten gehoor wil laten brengen. En ik stel bepaalde eisen en gelet op het soort repertoire die wij spelen, heb ik altijd gelet op de uitspraak van de Hindi, dat ik niet machtig ben, zo goed, dan had ik toch zangers nodig die dat konden. En Raja Mushtaq was een van de jongens waarmee we zijn gestart. Ik zeg jongens, maar heer, sorry Raja. En daarna hebben we Lucky gehad en nu hebben we Abid Hussein. En we gaan nog steeds verder. Raja, you are a very famous pop singer from India. So, tell us more about when you were young and you started your musical career. I'm very curious. सबसे पहले सुनने वालों को नमस्कार, नटराज के सुनने वालों को. मेरा नाम, जैसे कि अहिल्या ने बोला, राजा मुश्ताक है.
मैं म्यूज़िकल फैमिली से बिलोंग करता हूँ, इंडिया से। मेरे फादर, मेरे ग्रैंडफादर, मेरे अंकल्स सब लोग म्यूज़िक करते हैं। तो मेरा म्यूज़िकल करियर यह है कि बचपन से मैंने म्यूज़िक सीखा है और जो भी सीखा है आप सबको सुनाया है मैंने। आई थिंक इट वॉज अ बिग स्टेप टू केम टू हॉलैंड। कैन यू शेयर योर एक्सपीरियंस ऑफ योर जर्नी? यस, मैं हॉलैंड इसलिए आया क्योंकि मेरे अंकल उस्ताद मोहम्मद सईद खान, जो मेरे टीचर भी हैं, वो यहाँ पर कॉन्सर्वेटोरियम में टीचिंग करते थे। तो उनके साथ एजुकेशन करने के लिए मैं यहाँ पर आया। और जब यहाँ आया तो मेरे को एक बहुत प्यार करने वाले लोग मिले, जिनको हम हिंदुस्तानी लोग बोलते हैं, सुरिनामी लोग भी बोलते हैं। जब मैंने अपनी एजुकेशन शुरू करी और मैंने यहाँ छोटी छोटी महफिलों में गाना शुरू किया, तो लोगों ने मुझे बहुत प्यार दिया, बहुत पसंद किया। और धीरे धीरे ये लोगों ने मुझे एक कहते हैं ना, ज़मीन से उठा के फलक पे बिठा दिया। तो ये है, सुरिनामी लोग हिंदुस्तानी लोगों का प्यार है। जो मैं आया था यहाँ एजुकेशन करने, मेरी एजुकेशन भी हुई म्यूज़िकल एजुकेशन, और फिर मेरा यहीं से करियर बन गया और संगीत की दुनिया में मेरा नाम हो गया। ये आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोगों ने मुझे इतना प्यार दिया, जिसकी वजह से मेरी मंजिल आगे बढ़ती चली गई। How do you started with Diamond 2000? Diamond 2000 हम लोग ने 2000 में शुरू किया। मिस्टर हंस मेरे साथ जुड़े, बल्कि मुझे चांस दिया और हम लोग ने मिल के डायमंड 2000 बनाया। और उसमें हम लोगों ने बहुत मेहनत की। शुरू में जैसे होता है, हर बैंड थोड़ा इधर विधर हो रहा था, पर हम दोनों मिल के जैसे एक फाउंडेशन होता है, वो उस बैंड के लिए खड़े रहे। और फिर एक वक्त आया, मैं अपने मुंह से नहीं बोलना चाहता हूँ, पर एक वक्त था कि हम लोग यहाँ के टॉप बैंड थे और वी वर द मोस्ट बिजी बैंड इन व्हेन वी स्टार्टेड फर्स्ट। यू नो, सिक्स मंथ वाज लिटिल बिट डाइसी, बट आफ्टर सिक्स मंथ हम लोगों का नाम यहाँ हो गया और लोगों ने इतना पसंद किया जिस तरह से। और मिस्टर हंस के बारे में बोलना चाहूँगा, जो सुरिनामी जो सोसाइटी है उसके अंदर ही इज़ वन ऑफ द ग्रेट, यू नो, यू आई कैन से ही इज़ अ स्टार। ही गिव्स द चांस टू आर्टिस्ट। और इनका म्यूज़िक से जो लगाव है, जो प्यार है, वो मैंने किसी को नहीं देखा। और हमारे पीछे जैसे एक वो कहते हैं ना दीवार, एक जो रीढ़ की हड्डी, वो डायमंड 2000 के लिए मिस्टर हंस ऐसे हैं। और उन्होंने अपने चाहने वालों को, अपने साथियों को, दोस्तों को हमेशा प्यार दिया, और सबसे ज़्यादा प्यार मुझे दिया मिस्टर हंस ने। और मैं हमेशा इस बात के लिए शुक्रगुजार हूँ मिस्टर हंस के लिए कि उन्होंने मुझे इतना सपोर्ट, इतना प्यार दिया है। थैंक यू मिस्टर हंस, आपके आशीर्वाद के लिए, आपके प्यार के लिए। और मेरे लिए बहुत खुशी की बात है कि मैं डायमंड 2000 से जुड़ा और आज डायमंड 2000 से मेरा एसोसिएशन है। और मैं उसके लिए यही प्रार्थना करूँगा कि जैसा उसका नाम है, वो ऐसे ही चमकता रहे। या राजा सैन खरोच अवार्ड दा मोय अवार्ड दा मा बलंगरेस्ट इज एन टैलेंट दी कम सेल्फ ना बोफा एंड यू हैव टैलेंट, यू बेंट एन ग्रोटे सिंगर। Als je met Madonna op het podium hebt gestaan met 100.000 mensen, ja, in Bernabeu, dan en daarna had je geen verschil kunnen maken en doen en zeggen ik ben een topartiest, ik ga niet meer met Diamonds 2000 optreden. Dat verschil heb je nooit gemaakt. Dus dat heeft jou in mijn ogen een plaats gegeven waar je thuis hoort. I saw this beautiful video clip of yours on YouTube about this beautiful song Bhangra Night versus Husan. Can you tell me more about this? Before starting Bhangra Night, there was an advert called Peugeot 206. It was a car advertisement जहाँ उनको एक Indian voice की ज़रूरत थी, और वो advert बहुत मशहूर हुआ, जिसमें एक गाड़ी के ऊपर एक हाथी बैठ रहा है, उसको तोड़ते हैं और वो गाड़ी 206 गाड़ी बनती है। उसमें एक सिंगर चाहिए था, इंडियन सिंगर, जिसकी वॉइस मेरी थी। जो गाना ऐसा था, तेरा हुस्न बहुत मुझे भाता है, तेरे संग नाचूं जी चाहता है। ये गाना इतना पॉपुलर हुआ होल वर्ल्ड में। तो उसके बाद एक प्रोड्यूसर है
यूके का, उसने हमारा एक गाना बनाया भंगड़ा नाइट वर्सेस हुसैन एंड आई वाज हुसैन देयर। एंड इस तरह से वो गाना इतना पॉपुलर हो गया जिसकी 20 मिलियन कॉपीज बिकी पूरे वर्ल्ड में। और फिर एक शो आता है बीबीसी पर टॉप ऑफ द पॉप्स, जिसमें मैं टॉप चार्ट पे गया नंबर 7। नंबर 1 वाज आर केली, नंबर 6 वाज मैडोना, नंबर 7 वाज बंगला नाइट वर्सेस हुसैन दैट वाज मी, एंड नंबर 8 वाज 50 सेंट। सो इट वाज रियली अ बिग शो ऑन यूके बीबीसी टेलीविजन एंड आई वाज परफॉर्मिंग देयर इन आफ्टरनून एंड देयर इज अ गुड स्टोरी। आफ्टर इन द इवनिंग आई हैव टू परफॉर्म विद डायमंड 2000 एंड आई वांट दैट मिस्टर हंस टू से द डिफरेंस इज वो जो इतना बड़का स्टेज तुमको मिला स्पेन में, उसके बाद तुमको आना था हॉलैंड में और तुम बजाया डायमंड्स 2000 के साथ भतवान पर, एंड दैट मार्क्ड देम एन ग्रेट आर्टिस्ट। जिनके लहू का हर कतरा है हिंदुस्तान के नाम, जिनके लहू का हर कतरा है हिंदुस्तान के नाम, ऐसे वीर जवानों को हम आओ करे सलाम। शेर है ये हौसले बुलंद हैं, इनकी वफादारी के हम एहसान मंद हैं, जमी से आसमान तक है इनकी पहरेदारी, हर दम नाज करने वाली इनकी वफादारी। जान वतन शान वतन ईमान वतन इनका, खुशहाली हो मन में चैनो मन हो वतन में है इनका ये पैगाम। वंदे मातरम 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 सुजलाम सुफलाम मलयज शीतलाम सस् श्यामलाम मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम शुक्र ज्योत्स्ना पुलकित यामिनी दुर्मदल शोभिनी सुहासिनी सुमधुर भाषिणी सुंदरा वरना सुंदरा वरना Ja, geen onderscheid dat hij 100.000 mensen heeft gehad en nu met 400-500 man in paviljoen Den Haag. Ja. En ja. Dat vind ik zo geweldig van hem. Ja. Mijn ik baat kenna chaunga, dosto. Artist ke liye podium koi chota bada nahi hota. Artist ke liye uski audience hoti hai, uske chahne wale hote hain, uske pyar karne wale hote hain. Kabhi ek artist bade podium pe hota hai, kabhi chote podium, par mere liye sab podium barabar hain. और ख़ास तौर से जब एक बैंड हम बनाते हैं डायमंड 2000
was very close to my heart because of Mr. Hans and because all my colleagues. तो हम लोग ने उस बैंड को बहुत प्यार से और बहुत दुलार से, कहते हैं ना हिंदुस्तानी में, उससे बनाया और हमेशा उसके लिए हमने दिल से गाना गाया. तो ये भाड़ा नाइट की स्टोरी है जो आपको मैंने शॉर्ट में सुना दी है. स्टोरी बहुत लंबी है, वो कहते हैं ना उसको थोड़ा शॉर्ट करके मैंने आपको बताया. बहुत अच्छा, बहुत अच्छा. आई हर्ड आल्सो अबाउट दिस सूफी थीम पाकीज़ा नाइट. Can you tell us more about that? Yeah, Pakiza Night is a theme where we perform on high profile wedding. Ye India mein jaake maine ek theme banaya tha jisme ke qawwali music hai aur kathak dancers ko humne combine karke usme hum perform karte the aur it was really very popular there. Jo high profile weddings ke andar hum log isko perform karte the. एक बार मुझे चांस मिला, मैंने बिल क्लिंटन के सामने ये थीम को परफॉर्म किया. एंड इट वाज द मोस्ट एक्सपेंसिव वेडिंग टिल डेट. नाउ इन इंडिया इट इज लाइक अ 700 करोड़ वेडिंग. सो इट वाज अ रियली वेरी बिग इवेंट और जो कि डिस्कवरी पे उसको कवर किया था. सो पाकीज़ा नाइट इज अ वेरी बिग बिग थीम फॉर मी. ओके, वेरी नाइस टू हियर. You are also a big famous Bollywood playback singer. Can you tell us more about that? मैंने काफ़ी गाने बॉलीवुड में गाए हैं और ये मेरा सौभाग्य है कि मैंने दो बड़े स्टार्स के लिए भी गाना गाया, जिसमें एक गाना मैंने सलमान खान के लिए गाया और एक मैंने ऋषि कपूर, जो कि एवरग्रीन रोमांटिक म्यूजिकल आर्टिस्ट रहे, उनके लिए मैंने लास्ट गाना उनकी फिल्म थी शर्मा जी नमकीन, जिसके लिए मैंने उनके एक कैलाश खेर के साथ ड्यूएट गाया. और जो सलमान खान के लिए गाया था वो फिल्म का नाम था मैं मिसेस खन्ना, जो मैंने वो भी ड्यूएट गाया था सुनिधि चौहान के साथ. और बाकी बहुत सारे मैंने गाने गाए हैं और कुछ गाने अभी भी मेरे चल रहे हैं जो कि फ्यूचर में आप सुनेंगे ज़रूर. या वो सैन तो फॉर प्लान केयर मैं टॉप आर्टिस्ट सुहास राजा शो voor onze achterban te organiseren. En ik hoop dat onze achterban dan aan zijn trekken komt. Ik wil bij deze Natraat TV bedanken. En u wil ik ook bedanken. Het was zeer aangenaam. Het was prettig. En de thee die heeft goed gesmaakt. Dames en heren, dit was Natraat TV Talktime. We hopen dat u genoten heeft van deze aflevering. Graag tot een volgende keer.